हम सभी को नमस्ते। आज हम घुटने के ऊपर चर्चा करेंगे। नी पेन या आपके कार्टिलेज जो घिस जाते हैं उसके लिए हम क्या योगासनों में या प्राणायाम में हम क्या करें। तो आजकल बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं जिनका जब ज़्यादा वेट बढ़ जाता है, जिन लोगों का वेट बढ़ने की वजह से भी घुटनों की समस्याएं होने लगती हैं। वैसे तो सबसे पहले अपने बढ़े हुए वेट को कम करने की कोशिश करें और जो वेट बढ़ गया है ना उसको अपनी बॉडी के हिसाब से संतुलित करें। जब आपका वेट कम हो जाए, क्योंकि बढ़े हुए वेट में हमेशा घुटनों पर दाब ज़्यादा पड़ने की वजह से घुटनों में समस्याएं उत्पन्न होती रहती हैं और कई बार चोट लगने की वजह से भी घुटनों में समस्याएं होती है। तो ये विषय हमारा घुटनों की चोट का नहीं है, ये कार्टिलेज जो घिस चुके हैं, जो ग्रीस की समस्या है और जिन लोगों के घुटनों में दर्द रहता है या जिन लोगों के घुटनों में सूजन रहती है और उसके साथ साथ उनका उठना बैठना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखें कि हमारा खान पान ठीक ठाक रहना चाहिए। हमारा अगर खान पान ठीक ठाक नहीं है तो ये घुटनों की हड्डियों की समस्याएं हमेशा ही बनी रहेंगी। अगर हम आयुर्वेद का सहारा लें और कुछ योगासन प्राणायाम वगैरह करें तो लाभ तो मिलता है, लेकिन अगर हमारा खान पान बिगड़ा ही हुआ रहा हमेशा तो हमारे खान पान बिगड़ने की वजह से वो समस्याएं ज्यों की त्यों रहेंगी। तो समस्याओं से निदान पाने के लिए आप कोशिश करें कि अपने जो हम जो खा रहे हैं उस खाने में हम क्या चीज़ ऐसी ले रहे हैं तो हमारा खान पान ठीक ढंग से रहना चाहिए। सबसे पहले इस बात का ध्यान रखें, जो हम सब्ज़ी बनाते समय जो हम तेल का जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो तेल कौन सी तरह का है। तो तेल अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। गांव देहात से जो सरसों का तेल मिलता है आप सरसों का तेल ही इस्तेमाल करें। जो लोग बहुत ज़्यादा रिफाइंड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो रिफाइंड की वजह से ध्यान रखना, रिफाइंड की वजह से ही लोग बीमार पड़ रहे हैं। उनकी हड्डियां अंदर से खोखली हो चुकी हैं और हड्डियों में जो गैप आ गया है उस गैप की वजह से बड़ी समस्या उत्पन्न हो रही हैं। तो ये आपके जो तेल हैं ये बहुत ख़ास महत्वपूर्ण हैं आपकी घुटनों की या किसी भी जोड़ की समस्या के लिए। तो अगर आपका घी तेल ठीक है तो आप इन समस्याओं से बहुत अच्छे ढंग से, अगर समस्या आ चुकी है तो उस समस्या से छुटकारा भी पा सकते हैं। और भविष्य में अगर आप बचना चाहते हैं तो जो कुछ अभ्यास हैं, तो ये वीडियो थोड़ी हमारी लंबी रहेगी तो हम थोड़े हिस्से में इन 1, 2 या 3 भाग में हम इस वीडियो को डालेंगे। तो सबसे पहले इस बात का हम ध्यान रखें कि हमने अपने शरीर को इस लायक करना है कि हम ठीक ढंग से बैठ सकें या लेट सकें। तो ये बैठ करके और लेट करके ही कुछ अभ्यास किए जाएंगे, खड़े होकर के नहीं करने। जो लोग स्वस्थ हैं वो खड़े होकर के घुटनों के अभ्यासों को कर सकते हैं। तो ज़्यादा जोर नहीं डालना है, ज़्यादा चलना नहीं है, ज़्यादा उल्टी सीधी मूवमेंट नहीं करनी। इस बात का खास करके ध्यान रखा। ये उन लोगों के लिए जिनको बहुत ज़्यादा समस्याएं हो चुकी हैं। जो लोग लैट्रिन के पोट पर बैठ रहे हैं और देसी पोट है और उस पोट पर बैठ रहे हैं, उनको समस्या है कि उन पर उठा भी नहीं जा रहा है, तो उनके लिए वो इंग्लिश वाला पोट बहुत ख़ास रहता है। तो ऐसे में अगर किसी का इंग्लिश वाला पोट नहीं है तो वो कई बार अपने किसी स्टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसमें ख़ास करके इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि घुटनों पर जोर किसी भी तरीके से नहीं देना है। सहजता के साथ अगर अभ्यास भी करने पड़ते हैं तो उस अभ्यासों में अगर सहजता से अभ्यासों के द्वारा आप अपनी एक्सरसाइज कर सकते हैं तो करें। अगर आपको उससे भी दिक्कत है तो कोशिश करें अपने जो योग शिक्षक है, अपना जो चिकित्सक है, उसके सहयोग से ही अभ्यासों को करें। और ये आपने और ध्यान देना है जिनकी बहुत ज़्यादा एज हो चुकी है, बहुत ज़्यादा जिनकी उम्र है और उम्र के हिसाब से भी कुछ अभ्यास किए जाते हैं। जो युवा हैं 35-40 साल के हैं और उनके कार्टिलेज घिस रहे हैं तो वो अपने आप को बहुत अच्छे ढंग से और बहुत जल्दी कवर कर सकते हैं। आजकल बच्चों के अंदर भी ये घुटनों की समस्या है। जो कुछ बच्चे ऐसे हैं मैंने देखे हैं कि वो 12-13 साल की उनकी एज है, 12-13 साल में ही उनके कार्टिलेज घिसने लग रहे हैं। अगर वो थोड़ा सा चलते हैं तो उनके घुटनों में, पैरों में, टखनों में सूजन आ जाती है। तो इन समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है प्राणायाम के द्वारा या कुछ खान पान के साथ बदलाव करके आप इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहले हमने करना क्या है, देखिए सबसे पहले हमने मूवमेंट करनी है पैरों की।
तो अपने दोनों पैरों को सीधा कर लें। दोनों पैरों को इस तरह से सीधा रखें और सबसे पहले हमने सूक्ष्म क्रियाएं करनी है दोनों पैरों की उंगलियों की, क्योंकि समस्या सबसे पहले कहाँ शुरू होती है, घुटनों पर शुरू होती है। और घुटनों के लिए हम एक्सरसाइज करें तो बहुत अच्छी बात है। और इससे पहले हम अपने पैरों की उंगलियों की मूवमेंट करें, क्योंकि ये जो मांसपेशियाँ हैं ना, जब वहाँ पर आप खिंचाव डालेंगे तो ये पूरा आपकी पिंडलियों से लेकर के नीचे घुटने के पिछले वाला भाग, घुटने के ऊपर वाला भाग, ये वहाँ से प्रभावित होने लगता है। तो ये आपकी जो ग्रीस जो ख़त्म हो चुकी है ना, उसमें भी ये एक तरह से एक लिक्विड तैयार कराने में बहुत महत्वपूर्ण ये सूक्ष्म क्रियाएं हैं। अब पंजों को धीरे धीरे आगे पीछे कर लें इस तरह से। और ये अभ्यासों का ध्यान रखना है, ये हद से ज़्यादा नहीं करना। जो लोग बुज़ुर्ग हैं उनको ये खास करके उन्होंने ध्यान देना है कि ये पैर के पंजों को भी अगर आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज भी घुमा रहे हैं ना, तो इसका अपने ध्यान देना है कि ये भी हद से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सहजता के साथ जितना हो सकता है उतना करें, ज़बरदस्ती दबाव डाल के नहीं करना। फिर इसको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज करते हुए आपने फिर अपनी घुटनों की मांसपेशियों पे आना। अब इसमें घुटनों पर करना क्या है, घुटनों पे क्या इस तरह से हमने करना है कि ये जो ऊपर की तरफ जो हमारी कटोरियाँ हैं ना, ये जो भगवान ने जो ढक्कन रखे हुए हैं, और इस ढक्कन के पिछली साइड में, यानी इस जो ऊपर जो कटोरी है, इस कटोरी के ठीक पीछे की साइड में लिक्विड है, जहाँ ये उसको घुटनों की चोट को बचाए रखता है। घुटनों में चोट लगने से भी बचाता है और उस लिक्विड को भी सहजता के साथ ये परमात्मा ने ऐसी सिस्टम दिया है कि वो वहाँ पर आपके दोनों जोड़ के बीच ये लिक्विड अपना काम करता है। तो ये लिक्विड के अंदर कई बार पानी भी जब भर जाता है ना, कई बार देखा होगा कि सूजन आने लगती है। तो सूजन वो जब आती है तो घुटनों में पानी की समस्या आ जाती है। तो ऐसे में आप अपने खास कोई जो चिकित्सक इस चीज़ का जानकार हो, उसी से आप अपने घुटने का इलाज कराएं। आप ज़्यादा चक्कर में ना पड़ करके, क्योंकि आयुर्वेद के अंदर बहुत अच्छी ऐसी पद्धतियां हैं जिनके द्वारा आपको स्वस्थ रखा जा सकता है। आपकी हड्डियों के अंदर जो कमी आ चुकी है उस कमी को दूर किया जा सकता है। तो आपने करना क्या है, घुटनों को इस तरह से संकुचन करना है, खींचना और ढीला छोड़ना है। इस तरह से जब आप खींचेंगे, ढीला छोड़ेंगे ना, अब ये देखें मैं इसको इसके अंदर एक मूवमेंट कर रहा हूँ, दोनों घुटनों के एक साथ मूवमेंट कर रहा हूँ। जो यहाँ की जो मांसपेशियाँ, घुटने के ऊपर की मांसपेशियाँ ना, अब ये इसमें इस तरह से पंप करते हैं, जैसे हम कपालभाति करते हैं ना पेट की, उसी तरीके से यहाँ पर भी एक इस तरह से अंदर बाहर हो रहा है। तो उसकी वजह से जो ये मेरे घुटने के जो जोड़ हैं इसके अंदर भी असर हो रहा है। ये देखें एक बार, तो पीछे सपोर्ट लेकर के रखें। जो युवा हैं वो तो कैसे भी कर सकते हैं, लेकिन ये तरीका बहुत अच्छा तरीका, पीछे हाथ लगा करके और ये मूवमेंट करें, ये घुटने का अभ्यास है। अब आपने करना क्या है, देखें अब ये मेरे पास मैट है। अगर आप घर के अंदर हैं तो तकिए का इस्तेमाल करने, अगर आपके पास में कोई इस तरह का मैट है तो आप उसको गोल फोल्ड करें या तय लगा करके इस तरह से, और घुटने के नीचे इस तरह से रखें। अब देखें इसमें पूरा आराम मिलेगा। अब मैंने यहाँ रखा हुआ है, आप चाहें तो और ऊंचा कर सकते हैं जितना आपको आराम मिल जाए। अब इसमें आपने वो यही अभ्यास को फिर से दोहराना है जो मैंने घुटने का अभ्यास किया था ना, ऊपर मांसपेशियों को खींचना, ढीला छोड़ना। तो एक बार इसमें नीचे की तरफ दबाव पड़ेगा, तो इस तरह से आपने मूवमेंट करनी है घुटने की, इस तरह से। ये बहुत सूक्ष्म क्रिया है, आपको नज़र नहीं आएगी, लेकिन जब आप इसको करने लगेंगे ना तो इस मूवमेंट से आपको बहुत जल्दी हफ्ते भर में असर महसूस होने लगेगा। इसके बाद में आपने थोड़ा सा फिर इसमें दाब देना है, नीचे की तरफ दाब दें, फिर ढीला छोड़ दें, फिर दबाव दें, थोड़ी देर होल्ड करके रखें और फिर ढीला छोड़ दें। एक बार फिर से इसमें दबाव दें, फिर ढीला छोड़ के रखें। इसी के बाद में फिर आपने दोनों पैरों के नीचे ले जाना है। अब ये देखें, ये वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी, आप इसके भाग 1 भाग 2 यानी पार्ट 1 पार्ट 2, तो आप अलग अलग इस वीडियो को देखना। तो इसी तरीके से अब यहाँ पर भी आपने पैरों की उंगलियों को मोड़ना है। अब देखें आपके
पैर इस पे थोड़े लटके हुए हैं, आपकी पिंडलियों पर दबाव पड़ा हुआ है और आप मूवमेंट कर रहे हैं। अब पैरों के पंजों को थोड़ा दबाने की कोशिश, इस तरह से दबाएं, आपकी एड़ी नीचे की तरफ जाए। अगर आपका तकिया ऊंचा है तो एड़ी टिकेगी नहीं, लेकिन आप कोशिश करें, दबाव डाल के रखें। तो यहाँ से आपका दबाव पड़ेगा। दबाव पड़ने से जब आप वहाँ जोर देंगे ना, तो इसका असर कहाँ पर होगा? घुटने पर होगा। तो ये घुटने की एक एक्सरसाइज हो रही है। तो इस तरह से बार बार आप दबाएं, तो इसमें जो लिक्विड जो ख़त्म हो गया है, जो आपका ग्रीस ख़त्म हो गया है, वो फिर से तैयार होगा। तो इस तरह से जो ग्रीस की समस्या है, उस समस्या से धीरे धीरे आपको छुटकारा मिलेगा। और कई सारे आसन हैं, मैं आपको क्रम वाइज बताऊंगा और आपको प्राणायाम भी बताऊंगा, आपने प्राणायाम किस तरीके से करने। इसमें बैठने का तरीका यही रहेगा, आपने घुटने मोड़ करके नहीं बैठना है। हाँ, जो लोग घुटने मोड़ सकते हैं वो घुटने मोड़ करके बैठ सकते हैं, बटरफ्लाई की तरह, जैसे बटरफ्लाई करते हैं ना, वैसे कर सकते हैं। तो इसमें भी ज़ोर ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं देनी। जो लोग स्वस्थ हैं, जो आगे अपने घुटनों को ठीक रखना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि हमारे परिवार में जो बुज़ुर्गों को जो समस्या है वो हमें ना हो, तो उन समस्याओं से अगर आप बचना चाहते हैं तो आप बटरफ्लाई करें। बटरफ्लाई के बाद जो मैंने ये अभ्यास बताया अभी, उस अभ्यास को करें। और उसके साथ में मैंने आपको बताया कि आप अपने खान पान को ज़रूर बदलें। और इसके साथ हम करेंगे प्राणायाम। तो प्राणायाम में क्या करना है? पैरों को सीधे रखना है, क्योंकि अभी आपने जो एक्सरसाइज की है ना, कई बार बुज़ुर्गों को जिनको ये जोड़ों की समस्या होती है, वो बहुत जल्दी थक जाते हैं। तो इसी तरीके से आपने कमर सीधी रखनी है, हाथ पीछे सपोर्ट लेकर के रखने, आपने यहीं पर कपालभाति करनी है। इसका ध्यान रखना है 1 सेकंड में 1 बार। लेकिन अगर आप कोशिश हो सके करें कि अपने योग शिक्षक के सामने बैठ कर के कुछ दिन अभ्यासों को करेंगे ना, तो अगर आप कुछ गलत भी कर रहे हैं तो वो सुधार करके आपको बताएंगे कि आपने क्या करना है और क्या नहीं करना। तो इसी तरीके से आप कपालभाति करें। इसमें 1 सेकंड में 1 बार करना, ज़्यादा गति के साथ नहीं करना, ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना। स्ट्रोक अगर आप ज़ोर से लगाएंगे तो आपकी रीढ़ की हड्डी, कमर में दर्द होना शुरू हो जाएगा। और ज़्यादा ज़ोर से या जल्दी 1 सेकंड में 1 बार स्ट्रोक लगता है, अगर आप इसको गति के साथ करेंगे तो आपका बीपी भी हाई हो जाएगा। तो आपने अपने बीपी को कंट्रोल रखना है 1 सेकंड में 1 बार, ये सबके लिए। इसके बाद आपने करना अनुलोम विलोम। अगर आप देर तक बैठ सकते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं बैठ सकते उसके बाद आपने अनुलोम विलोम करना है। तो आप कमर सपोर्ट ले सकते हैं दीवार के साथ, अपने बेड के साथ, अपने सोफ़े के साथ, जहाँ भी आपको जैसी भी सुविधा मिले उस तरीके से बैठ करके आपने 15 मिनट कपालभाति करना है और 15 मिनट आपने अनुलोम विलोम करना है। इसके साथ फिर आपने लेट करके कुछ अभ्यास करने हैं। तो लेट करके किस तरह से आप अभ्यास करेंगे, मैं ये दूसरी जो वीडियो का जो पार्ट बनेगा भाग 2, उसमें मैं आपको कुछ अभ्यास बताऊंगा, कुछ और एक्सरसाइज बताऊंगा जो आपके लिए बिल्कुल कारगर है और आप स्वस्थ रहेंगे, आप निरोगी रहेंगे। आपको जो रोग है उस रोग से छुटकारा मिलेगा। जो आपकी समस्या हैं उन समस्याओं से और कई सारी समस्याओं से भी